ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਇੱਕ ਓਅੰਕਾਰ ਸਤਨਾਮ ਕਰਤਾ ਪੁਰਖ ਨਿਰਭਉ ਨਿਰਵੈਰ ਅਕਾਲ ਮੂਰਤ ਅਜੂਨੀ ਸਹਿਭੰ ਗੁਰਪ੍ਰਸਾਦ ਜਪ ਆਦਿ ਸੱਚ ਜੁਗਾਦ ਸੱਚ ਹੈ ਪੀ ਸੱਚ ਨਾਨਕ ਹੋਸੀ ਪੀ ਸੱਚ ਸੋਚੈ ਸੋਚ ਨਾ ਹੋਵਈ ਜੇ ਸੋਚੀ ਲੱਖ ਵਾਰ ਚੁੱਪੈ ਚੁੱਪ ਨਾ ਹੋਵਈ ਜੇ ਲਾਇ ਰਹਾਂ ਲਿਵਤਾਰ ਭੁੱਖਿਆ ਭੁੱਖ ਨਾ ਉਤਰੀ ਜੇ ਬੰਨਾ ਪੁਰੀਆ ਭਾਰ ਸਹਿਸ ਸਿਆਣਪਾ ਲੱਖ ਹੋਏ ਤਾਂ ਇੱਕ ਨਾ ਚੱਲੈ ਨਾਲ ਕੇਵ ਸਚਿਆਰਾ ਹੋਈਐ ਕੇਵ ਕੂੜਾ ਟੁੱਟੈ ਪਾਲ ਹੁਕਮ ਰਜਾਈ ਚੱਲਣਾ ਨਾਨਕ ਲਿਖਿਆ ਨਾਲ ਹੁਕਮੀ ਹੋਵਨ ਆਕਾਰ ਹੁਕਮ ਨਾ ਕਹਿਆ ਜਾਈ ਹੁਕਮੀ ਹੋਵਨ ਜੀ ਹੁਕਮ ਮਿਲੈ ਵਡਿਆਈ ਹੁਕਮੀ ਉੱਤਮ ਨੀਚ ਹੁਕਮ ਲਿਖ ਦੁੱਖ ਸੁੱਖ ਪਾਈਆ ਹੈ ਇੱਕ ਨਾ ਹੁਕਮੀ ਬਖਸੀ ਸਿੱਖ ਹੁਕਮੀ ਸਦਾ ਭਵਾਈਆ ਹੈ ਹੁਕਮੈ ਅੰਦਰ ਸਭ ਕੋ ਬਾਹਰ ਹੁਕਮ ਨਾ ਕੋਏ ਨਾਨਕ ਹੁਕਮੈ ਜੇ ਬੁੱਝੈ ਤਾਂ ਹੋਮੈ ਕਹਿ ਨਾ ਕੋਏ ਗਾਵੈ ਕੋ ਤਾਣ ਹੋਵੈ ਕਿਸੈ ਤਾਣ ਗਾਵੈ ਕੋ ਦਾਤ ਜਾਣੈ ਨੀਸਾਣ ਗਾਵੈ ਕੋ ਗੁਣ ਵਡਿਆਈ ਆਚਾਰ ਗਾਵੈ ਕੋ ਵਿਦਿਆ ਵਿਖਮ ਵਿਚਾਰ ਗਾਵੈ ਕੋ ਸਾਜ ਕਰੇ ਤਨ ਖੇਹ ਗਾਵੈ ਕੋ ਜੀ ਲੈ ਫਿਰਦੇ ਗਾਵੈ ਕੋ ਜਾਪੈ ਦਿਸੈ ਦੂਰ ਗਾਵੈ ਕੋ ਵੇਖੈ ਹਾਦਰਾ ਹਦੂਰ ਕਥਰਾ ਕਥੀ ਨਾ ਆਵੈ ਤੋਟ ਕਾਥੇ ਕਾਥ ਕਥੀ ਕੋਟੀ ਕੋਟ ਕੋਟ ਦੇਦਾ ਦੇ ਲੈਂਦੇ ਥੱਕ ਪਾਹੇ ਜੁਗਾ ਜੁਗੰਤਰ ਖਾਹੀ ਖਾਹੇ ਹੁਕਮੀ ਹੁਕਮ ਚਲਾਏ ਰਾਹ ਨਾਨਕ ਵਿਖਸੈ ਵੇ ਪ੍ਰਵਾਹ ਸਾਚਾ ਸਾਹਿਬ ਸਾਚ ਨਾਏ ਭਾਖਿਆ ਪਾਉ ਅਪਾਰ ਆਖਿਆ ਮੰਗੈ ਦੇ ਦਾਤ ਕਰੇ ਦਾਤਾਰ ਫੇਰ ਕੇ ਅੱਗੇ ਰੱਖੀਐ ਜਿਤ ਦੁਸੈ ਦਰਬਾਰ ਮੁਹਾਉ ਕੇ ਬੋਲਣ ਬੋਲੀਐ ਜਿਤ ਸੁਣ ਤਰੇ ਪਿਆਰ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲਾ ਸੱਚ ਨਾ ਓੜਿਆਈ ਵਿਚਾਰ ਕਰਮੀ ਆਵੈ ਕੱਪੜਾ ਨਦਰੀ ਮੋਖ ਦਵਾਰ ਨਾਨਕ ਏਵੈ ਜਾਣੀਐ ਸਭ ਆਪੇ ਸਚਿਆਰ ਥਾਪਿਆ ਨਾ ਜਾਏ ਕੀਤਾ ਨਾ ਹੋਏ ਆਪੇ ਆਪ ਨਿਰੰਜਨ ਸੋਏ ਜਿਨ ਸੇਵਿਆ ਤਿਨ ਪਾਇਆ ਮਾਨ ਨਾਨਕ ਗਾਵੀਐ ਗੁਣੀ ਨਿਧਾਨ ਗਾਵੀਐ ਸੁਣੀਐ ਮਨ ਰੱਖੀਐ ਭਾਉ ਦੁੱਖ ਪਰ ਹਰ ਸੁਖ ਕਰ ਲੈ ਜਾਏ ਗੁਰਮੁਖ ਨਾਦੰ ਗੁਰਮੁਖ ਵੇਦੰ ਗੁਰਮੁਖ ਰਹਿਆ ਸਮਾਈ ਗੁਰ ਈਸਰ ਗੁਰ ਗੋਰਖ ਬਰਮਾ ਗੁਰ ਪਾਰਵਤੀ ਮਾਈ ਜੇ ਹਉ ਜਾਣਾ ਆਖਾ ਨਾਹੀ ਕਹਿਣਾ ਕਥਨੋ ਨਾ ਜਾਈ ਗੁਰਾ ਇੱਕ ਦੇਹ ਬੁਝਾਈ ਸਭਨਾ ਜੀਆਂ ਕਾ ਇੱਕ ਉਦਾਤਾ ਸੋ ਮੈਂ ਵਿਸਰ ਨਾ ਜਾਈ ਤੀਰਥ ਨਹਾਵਾਂ ਜੇ ਤਿਸ ਭਾਵਾਂ ਵਿਣ ਭਾਣੇ ਕੇ ਨਹਾਏ ਕਰੀ ਜੇਤੀ ਸੇਠੋ ਪਾਈ ਵੇਖਾ ਵਿਣ ਕਰਮਾ ਕੇ ਮਿਲੈ ਲਈ ਮਤ ਵਿੱਚ ਰਤਨ ਜਵਾਹਰ ਮਾਣਿਕ ਜੇ ਇੱਕ ਗੁਰਕੀ ਸਿੱਖ ਸੁਣੀ ਗੁਰਾ ਇੱਕ ਦੇਹ ਬੁਝਾਈ ਸਭਨਾ ਜੀਆਂ ਕਾ ਇੱਕ ਉਦਾਤਾ ਸੋ ਮੈਂ ਵਿਸਰ ਨਾ ਜਾਈ ਜੇ ਜੁਗ ਚਾਰੇ ਯਾਰ ਜਾ ਹੋਰ ਦਸੂਣੀ ਹੋਏ ਨਵਾਂ ਖੰਡਾ ਵਿੱਚ ਜਾਣੀਆਂ ਨਾਲ ਚੱਲੈ ਸਭ ਕੋਏ ਚੰਗਾ ਨਾਂ ਰਖਾਏ ਕਹਿ ਜਸ ਕੀਰਤ ਜਗਲੇ ਜੇ ਤਿਸ ਨਦਰ ਨਾ ਆਵਈ ਤਾਂ ਬਾਤ ਨਾ ਪੁੱਛੈ ਕਿ ਕੀਟਾ ਅੰਦਰ ਕੀਟ ਕਰ ਦੋਸੀ ਦੋਸਤ ਤਰੇ ਨਾਨਕ ਨਿਰਗੁਣੇ ਗੁਣ ਕਰੇ ਗੁਣਵੰਤਿਆਂ ਗੁਣ ਦੇ ਇਤਿਹਾ ਕੋਈ ਨਾ ਸੁਝਈ ਜੇ ਤਿਸ ਗੁਣ ਕੋਏ ਕਰੇ ਸੁਣਿਆ ਸਿੱਧ ਪੀਰ ਸੁਰਨਾਥ ਸੁਣਿਆ ਧਰਤ ਤਬਲ ਆਕਾਸ ਸੁਣਿਆ ਦੀਪ ਲੋ ਪਾਤਾਲ ਸੁਣਿਆ ਪੋਹੇ ਨਾ ਸੁਕੈ ਕਾਲ ਨਾਨਕ ਭਗਤਾਂ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ ਹੋ ਸੁਣਿਆ ਦੂਖ ਪਾਪ ਕਾ ਨਾਸ ਸੁਣਿਆ ਈਸ਼ਵਰ ਵਰਮਾ ਇੰਦੋ ਸੁਣਿਆ ਮੁਖਸਾ ਲਾਹਣ ਮੰਦੋ ਸੁਣਿਆ ਜੋਗ ਜੁਗਤ ਤਨ ਭੇਦ ਸੁਣਿਆ ਸ਼ਾਸਤ ਸਿਮਰਤ ਵੇਦ ਨਾਨਕ ਭਗਤਾਂ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ ਹੋ ਸੁਣਿਆ ਦੂਖ ਪਾਪ ਕਾ ਨਾਸ ਸੁਣਿਆ ਸਤ ਸੰਤੋਖ ਗਿਆਨ ਸੁਣਿਆ ਅਠ ਸੜਕਾ ਇਸਨਾਨ ਸੁਣਿਆ ਪੜ ਪੜ ਪਾਵੈ ਮਾਨ ਸੁਣਿਆ ਲਾਗੈ ਸਹਿਜ ਧਿਆਨ ਨਾਨਕ ਭਗਤਾਂ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ ਸੁਣਿਆ ਦੂਖ ਪਾਪ ਕਾ ਨਾਸ ਸੁਣਿਆ ਸਰਾ ਗੁਣਾ ਕੇ ਗਾਹ ਸੁਣਿਆ ਸੇਖ ਪੀਰ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਸੁਣਿਆ ਅੰਧੇ ਪਾਵੈ ਰਾਹ ਸੁਣਿਆ ਹਾਥ ਹੋਵੈ ਅਸਗਾਹ ਨਾਨਕ ਭਗਤਾਂ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ ਸੁਣਿਆ ਦੂਖ ਪਾਪ ਕਾ ਨਾਸ ਮੰਨੇ ਕੀ ਗਤ ਕਹੀ ਨਾ ਜਾਏ ਜੇ ਕੋ ਕਹਿ ਪਿੱਛੇ ਪਛਤਾਏ ਕਾਗਦ ਕਲਮ ਲਿਖਣ ਹਾਰ ਮੰਨੇ ਕਾ ਬਹਿ ਕਰਨ ਵਿਚਾਰ ਐਸਾ ਨਾਮ ਨਿਰੰਜਨ ਹੋਏ ਜੇ ਕੋ ਮਨ ਜਾਣੈ ਮਨ ਕੋਏ ਮੰਨੈ ਸੁਰਤ ਹੋਵੈ ਮਨ ਬੁੱਧ ਹੈ ਮੰਨੈ ਸਗਲ ਭੁਣ ਕੀ ਸੁਧ ਹੈ ਮੰਨੈ ਮੋਹ ਝੋਟਾ ਨਾ ਖਾਏ ਮੰਨੈ ਜਮਕੈ ਸਾਥ ਨਾ ਜਾਏ ਐਸਾ ਨਾਮ ਨਿਰੰਜਨ ਹੋਏ ਜੇ ਕੋ ਮਨ ਜਾਣੈ ਮਨ ਕੋਏ ਮੰਨੈ ਮਾਰਗ ਠਾਕ ਨਾ ਪਾਏ ਮੰਨੈ ਪਤਸਿਓਂ ਪਰਗੁੜ ਜਾਏ ਮੰਨੈ ਮਗ ਨਾ ਚੱਲੈ ਪੰਥ ਮੰਨੈ ਧਰਮ ਸੇਤੀ ਸੰਬੰਧ ਐਸਾ ਨਾਮ ਨਿਰੰਜਨ ਹੋਏ ਜੇ ਕੋ ਮਨ ਜਾਣੈ ਮਨ ਕੋਏ ਮੰਨੈ ਪਾਵੈ ਮੋਖ ਦਵਾਰ ਮੰਨੈ ਪਰਵਾਰੈ ਸਾਧਾਰ ਮੰਨੈ ਤਰੈ ਤਾਰੇ ਗੁਰਸਿੱਖ ਮੰਨੈ ਨਾਨਕ ਭਵੈ ਨਾ ਭਿੱਖ ਐਸਾ ਨਾਮ ਨਿਰੰਜਨ ਹੋਏ ਜੇ ਕੋ ਮਨ ਜਾਣਾ ਮਨ ਕੋਏ ਪੰਜ ਪ੍ਰਮਾਣ ਪੰਜ ਪ੍ਰਧਾਨ ਪੰਚੇ ਪਾਵੈ ਦਰਗਹਿ ਮਾਨ ਪੰਚੇ ਸੋਹੈ ਦਰ ਰਾਜਾਨ ਪੰਚਾਂ ਕਾ ਗੁਰ ਇੱਕ ਧਿਆਨ ਜੇ ਕੋ ਕਹਿ ਕਰੈ ਵਿਚਾਰ ਕਰਤੇ ਕਹਿ ਕਰਨੈ ਨਾਹੀ ਸੁਮਾਰ ਧੌਲ ਧਰਮ ਦੇ ਆਕਾ ਪੂਤ ਸੰਤੋਖ ਤਾਪ ਰੱਖਿਆ ਜਿਨ ਸੂਤ ਜੇ ਕੋ ਬੁੱਝਿਆ ਹੋਵੈ ਸਚਿਆਰ ਧਵਲੈ ਉੱਪਰ ਕੀਤਾ ਭਾਰ ਧਰਤੀ ਹੋਰ ਪ੍ਰੈ ਹੋਰ ਹੋਰ ਤਿਸਤੇ ਭਾਰਤ ਲੈ ਕਮਜ਼ੋਰ ਜੀ ਜਾਤ ਰੰਗਾ ਕੇ ਨਾਵ ਸਭਨਾ ਲਿਖਿਆ ਬੜੀ ਕਲਾਮ ਇਹੋ ਲੇਖਾ ਲਿਖ ਜਾਣਾ ਕੋਹੇ ਲੇਖਾ ਲਿਖਿਆ ਕੀਤਾ ਹੋਏ ਕੀਤਾ ਤਾਣ ਸਵਾਲਿਆ ਰੂਪ ਕੀਤੀ ਦਾਤ ਜਾਣਾ ਕੌਣ ਕੂਤ ਕੀਤਾ ਪਸਾਓ ਇੱਕੋ ਕਵਾਓ ਤਿਸਤੇ ਹੋਏ ਲੱਖ ਦਰੀ ਆਓ ਕੁਦਰਤ ਕਮਣ ਕਹਾਂ ਵਿਚਾਰ ਵਾਰਿਆ ਨਾ ਜਾਵਾ ਇੱਕ ਵਾਰ ਜੋ ਤੁਧ ਭਾਵੈ ਸਾਈ ਭਲੀਕਾਰ ਤੂੰ ਸਦਾ ਸਲਾਮਤ ਨਿਰੰਕਾਰ ਅਸੰਖ ਜਪ ਅਸੰਖ ਭਾਓ ਅਸੰਖ ਪੂਜਾ ਅਸੰਖ ਤਪਤਾਓ ਅਸੰਖ ਗ੍ਰੰਥ ਮੁੱਖ ਵੇਦ ਪਾਠ ਅਸੰਖ ਯੋਗ ਮਨ ਰਹਿ ਉਦਾਸ ਅਸੰਖ ਭਗਤ ਗੁਣ ਗਿਆਨ ਵਿਚਾਰ ਅਸੰਖ ਸਤੀ ਅਸੰਖ ਦਾਤਾਰ ਅਸੰਖ ਸੂਰਮੋਹ ਪਕਸਾਰ ਅਸੰਖ ਮੌਨ ਲੇ ਵਲਾਏ ਤਾਰ ਕੁਦਰਤ ਕਮਣ ਕਹਾਂ ਵਿਚਾਰ ਵਾਰਿਆ ਨਾ ਜਾਵਾ ਏਕ ਵਾਰ ਜੋ ਤੁਧ ਭਾਵੈ ਸਾਈ ਭਲੀਕਾਰ ਤੂੰ ਸਦਾ ਸਲਾਮਤ ਨਿਰੰਕਾਰ ਅਸੰਖ ਮੂਰਖੰਧ ਘੋਰ ਅਸੰਖ ਚੋਰ ਹਰਾਮ ਖੋਰ ਅਸੰਖ ਅਮਰ ਕਰ ਜਾਹੇ ਜੋਰ ਅਸੰਖ ਗਲ ਵੱਢ ਹੱਤਿਆ ਕਮਾਹੇ ਅਸੰਖ ਪਾਪੀ ਪਾਪ ਕਰ ਜਾਹੇ ਅਸੰਖ ਕੂੜਿਆਰ ਕੂੜੇ ਫਿਰਾਹੇ ਅਸੰਖ ਮਲੇਚ ਮਲ ਭਖ ਕਾਹੇ ਅਸੰਖ ਨਿੰਦਕ ਸਿਰ ਕਰੈ ਭਾਰ ਨਾਨਕ ਨੀਚ ਕਹਿ ਵਿਚਾਰ ਵਾਰਿਆ ਨਾ ਜਾਵਾ ਏਕ ਵਾਰ ਜੋ ਤੁਧ ਭਾਵੈ ਸਾਈ ਭਲੀਕਾਰ ਤੂੰ ਸਦਾ ਸਲਾਮਤ ਨਿਰੰਕਾਰ ਅਸੰਖ ਨਾਵ ਅਸੰਖ ਥਾਵ ਗਮ ਅਗਮ ਅਸੰਖ ਲੋ ਅਸੰਖ ਕਹਿ ਸਿਰ ਭਾਰ ਹੋਏ ਅਖਰੀ ਨਾਮ ਅਖਰੀ ਸਾਲਾਹ ਅਖਰੀ ਗਿਆਨ ਗੀਤ ਗੁਣ ਗਾਹ ਅਖਰੀ ਲਿਖਣ ਬੋਲਣ ਬਾਣ ਅਖਰਾ ਸਿਰ ਸੰਜੋਗ ਬਖਾਣ ਜਿਨ ਇਹ ਲਿਖੇ ਤੇ ਸਿਰ ਨਾਹੇ ਜੇ ਫਰਮਾਏ ਤੇ ਤਿਪਾਹੇ ਜੇ ਤਾਂ ਕੀਤਾ ਤੇ ਤਾਂ ਨਾਓ ਵਿਣ ਨਾਵੈ ਨਾਹੀ ਕੋ ਥਾਓ ਕੁਦਰਤ ਕਵਣ ਕਹਾਂ ਵਿਚਾਰ ਵਾਰਿਆ ਨਾ ਜਾਵਾ ਏਕ ਵਾਰ
ਜੋ ਤੁਧ ਭਾਵੈ ਸਾਈ ਭਲੀ ਕਾਰ, ਤੂੰ ਸਦਾ ਸਲਾਮਤ ਨਿਰੰਕਾਰ। ਭਰੀਐ ਹੱਥ ਪੈਰ ਤਨ ਦੇਹ, ਪਾਣੀ ਧੋਤੈ ਉਤਰੋ ਸੋਖੇ, ਬੂਤ ਪਲੀਤੀ ਕੱਪੜ ਹੋਏ, ਦੇ ਸਾਬੂਣ ਲਈਐ ਉਹ ਧੋਏ, ਭਰੀਐ ਮਤ ਪਾਪਾਂ ਕਾ ਸੰਗ, ਉਹ ਧੋਪੈ ਨਾਵੈ ਕਹਿ ਰੰਗ, ਪੁੰਨੀ ਪਾਪੀ ਆਖਣ ਨਾਹ, ਕਰ ਕਰ ਕਰਨਾ ਲਿਖ ਲੈ ਜਾਹੋ, ਆਪੇ ਬੀਜ ਆਪੇ ਹੀ ਖਾਹੋ, ਨਾਨਕ ਹੁਕਮੀ ਆਵੋ ਜਾਹੋ, ਤੀਰਥ ਤਪ ਦਇਆ ਦਤ ਦਾਨ, ਜੇ ਕੋ ਪਾਵੈ ਤਿਲ ਕਾ ਮਾਨ, ਸੁਣਿਆ ਮੰਨਿਆ ਮਨ ਕੀਤਾ ਪਾਉ, ਅੰਤਰਗਤ ਤੀਰਥ ਮਲ ਨਹਾਉ, ਸਭ ਗੁਣ ਤੇਰੇ ਮੈਂ ਨਾਹੀ ਕੋਏ, ਵਿਣ ਗੁਣ ਕੀਤੇ ਭਗਤ ਨਾ ਹੋਏ, ਸਵਸਥ ਆਥ ਬਾਣੀ ਬਰਮਾਓ, ਸਤ ਸੁਹਾਣ ਸਦਾ ਮਨ ਚਾਓ, ਕਵਣ ਸੋ ਵੇਲਾ ਵਕਤ ਕਵਣ, ਕਵਣ ਥਿੱਤੇ ਕਵਣ ਵਾਰ, ਕਵਣ ਸੇ ਰੁੱਤੀ ਮਾਹੋ, ਕਵਣ ਜਿਤ ਹੋਆ ਆਕਾਰ, ਵੇਲ ਨਾ ਪਾਈਆ ਪੰਡਤੀ, ਜੇ ਹੋਵੇ ਲੇਖ ਪੁਰਾਣ, ਵਕਤ ਨਾ ਪਾਇਓ ਕਾਦੀਆਂ, ਜੇ ਲਿਖਣ ਲੇਖ ਕੁਰਾਣ, ਥਿਤ ਵਾਰ ਨਾ ਯੋਗੀ ਜਾਣ, ਰੁੱਤ ਮਾਹੋ ਨਾ ਕੋਈ, ਜਾ ਕਰਤਾ ਸੇਠੀ ਕਹੋ ਸਾਜੇ, ਆਪੇ ਜਾਣੈ ਸੋਈ, ਕਿਵ ਕਰ ਆਖਾਂ ਕਿਵ ਸਲਾਹੀ, ਕਿਉਂ ਵਰਨੀ ਕਿਵ ਜਾਣਾ, ਨਾਨਕ ਆਖਣ ਸਭ ਕੋ ਆਖੈ, ਇੱਕ ਦੂ ਇੱਕ ਸਿਆਣਾ, ਵੱਡਾ ਸਾਹਿਬ ਵੱਡੀ ਨਾਜ, ਕੀਤਾ ਜਾ ਕਹਿ ਹੋਵੈ, ਨਾਨਕ ਜੇ ਕੋ ਆਪਾ ਜਾਣਾ, ਅੱਗਾ ਗਿਆ ਨ ਸੋਹੈ, ਪਾਤਾਲਾਂ ਪਾਤਾਲ ਲੱਖ, ਆਗਾਸ ਆਇਆ ਆਗਾਸ, ਓੜ ਕੋੜ ਭਾਲ ਥੱਕੇ, ਵੇਦ ਕਹਿਣ ਇੱਕ ਵਾਤ, ਸਹਸ ਅਠਾਰਹ ਕਹਿਣ ਕਿਤੇਬਾ, ਅਸਲੂ ਇੱਕ ਧਾਤ, ਲੇਖਾ ਹੋਏ ਤਾਂ ਲਿਖੀਐ, ਲੇਖਾ ਹੋਏ ਵਿਨਾਸ, ਨਾਨਕ ਵੱਡਾ ਆਖੀਐ, ਆਪੇ ਜਾਣੈ ਆਪ, ਸਾਲਾਹੀ ਸਾਲਾਹੇ, ਇੱਤੀ ਸੁਰਤ ਨਾ ਪਾਈਆ, ਨਦੀਆਂ ਤੈ ਵਾਹ, ਪਵੈ ਸਮੁੰਦ ਨਾ ਜਾਣੀਆਂ ਹੈ, ਸਮੁੰਦ ਸਾਹ ਸੁਲਤਾਨ, ਗ੍ਰਹਿ ਸੇਤੀ ਮਾਲ ਧਨ, ਕੀੜੀ ਤੁਲ ਨਾ ਹੋਵਨੀ, ਜੇ ਤਿਸ ਮਨੋ ਨਾ ਵਿਸਰਾਏ, ਅੰਤ ਨਾ ਸਿਫਤੀ ਕਹਿਣ ਨਾ ਅੰਤ, ਅੰਤ ਨਾ ਕਰਨਾ ਦੇਣ ਨਾ ਅੰਤ, ਅੰਤ ਨਾ ਵੇਖਣ ਸੁਣਨ ਨਾ ਅੰਤ, ਅੰਤ ਨਾ ਜਾਪੈ ਕਿਹਾ ਮਨ ਮੰਤ, ਅੰਤ ਨਾ ਜਾਪੈ ਕੀਤਾ ਆਕਾਰ, ਅੰਤ ਨਾ ਜਾਪੈ ਪਾਰਾ ਵਾਰ, ਅੰਤ ਕਾਰਨ ਕੀਤੇ ਬਿਲਲਾਹ, ਤਾਂ ਕਿ ਅੰਤ ਨਾ ਪਾਏ ਜਾਹੇ, ਇਹੋ ਅੰਤ ਨਾ ਜਾਣੈ ਕੋਏ, ਬਹੁਤਾ ਕਹੀਆ ਬਹੁਤਾ ਹੋਏ, ਵੱਡਾ ਸਾਹਿਬ ਉੱਚਾ ਥਾਓ, ਉੱਚੇ ਉੱਪਰ ਉੱਚਾ ਨਾਓ, ਏਵਡ ਉੱਚਾ ਹੋਵੈ ਕੋਏ, ਤਿਸ ਉੱਚੇ ਕਹੋ ਜਾਣੈ ਸੋਏ, ਜੇਵੜ ਆਪ ਜਾਣੈ ਆਪ ਆਪੇ, ਨਾਨਕ ਨਦਰੀ ਕਰਮੀ ਦਾਤੇ, ਬਹੁਤਾ ਕਰਮ ਲਿਖਿਆ ਨਾ ਜਾਏ, ਵੱਡਾ ਦਾਤਾ ਤੇਲ ਨਾ ਤਮਾਏ, ਕੇਤੇ ਮੰਗੈ ਜੋ ਦਾ ਪਾਰ, ਕੇਤਿਆ ਗਣਤ ਨਹੀਂ ਵਿਚਾਰ, ਕੇਤੇ ਖਪ ਟੁੱਟੈ ਬੇਕਾਰ, ਕੇਤੇ ਲੈ ਲੈ ਮੁਕਰ ਪਾਹੇ, ਕੇਤੇ ਮੂਰਖ ਖਾਹੀ ਖਾਹੇ, ਕੇਤਿਆ ਦੁਖ ਭੁਖ ਸਦਮਾਰ, ਇਹ ਪੇ ਦਾਤ ਤੇਰੀ ਦਾਤਾਰ, ਬੰਦ ਖਲਾਸੀ ਭਾਣੇ ਹੋਏ, ਹੋਰ ਆਖ ਨਾ ਸਕੈ ਕੋਏ, ਜੇ ਕੋ ਖਾਏ ਕੋ ਆਖਣ ਪਾਏ, ਉਹ ਜਾਣੈ ਜੇਤੀਆਂ ਮੋਹੇ ਖਾਏ, ਆਪੇ ਜਾਣੈ ਆਪੇ ਦੇਹ, ਆਖੈ ਸੇ ਪੇ ਕੇ ਕੇ, ਜਿਸ ਨੋਂ ਬਖਸੇ ਸਿਫਤ ਸਾਲਾਹ, ਨਾਨਕ ਪਾਤਸ਼ਾਹੀ ਪਾਤਸ਼ਾਹ, ਅਮੁੱਲ ਗੁਣ ਅਮੁੱਲ ਵਾਪਾਰ, ਅਮੁੱਲ ਵਾਪਾਰੀਏ ਅਮੁੱਲ ਭੰਡਾਰ, ਅਮੁੱਲ ਆਵੈ ਮੁੱਲ ਲੈ ਜਾਹੇ, ਅਮੁੱਲ ਪਾਏ ਮੁੱਲਾ ਸਮਾਹੇ, ਅਮੁੱਲ ਧਰਮ ਮੁੱਲ ਦੀਵਾਣ, ਅਮੁੱਲ ਤੁਲ ਅਮੁੱਲ ਪ੍ਰਮਾਣ, ਅਮੁੱਲ ਬਖਸ਼ੀਸ ਅਮੁੱਲ ਨੀਸਾਣ, ਅਮੁੱਲ ਕਰਮ ਅਮੁੱਲ ਫੁਰਮਾਣ, ਅਮੁੱਲੋ ਅਮੁੱਲ ਆਖਿਆ ਨਾ ਜਾਏ, ਆਖ ਆਖ ਰਹੇ ਲਿਵਲਾਏ, ਆਖੈ ਵੇਦ ਪਾਠ ਪੁਰਾਣ, ਆਖੈ ਪੜ੍ਹੇ ਕਰਹਿ ਵਖਿਆਣ, ਆਖੈ ਬਰਮੇ ਆਖੈ ਇੰਦ, ਆਖੈ ਗੋਪੀ ਤੈ ਗੋਬਿੰਦ, ਆਖੈ ਈਸਰੇ ਆਖੈ ਸਿੱਧ, ਆਖੈ ਕੇਤੇ ਕੀਤੇ ਬੁੱਧ, ਆਖੈ ਦਾਨਵ ਆਖੈ ਦੇਵ, ਆਖੈ ਸੁਰ ਨਰ ਮੁਨ ਜਨ ਸੇਵ, ਕੇਤੇ ਆਖੈ ਆਖਣ ਪਾਹ, ਕੇਤੇ ਕਹਿ ਕਹਿ ਉੱਠ ਉੱਠ ਜਾਹੇ, ਏਤੇ ਕੀਤੇ ਹੋਰ ਤੇਹ, ਦਾਖ ਨਾ ਸਕੈ ਕੇਈ ਕੇ, ਜੇਵੜ ਪਾਵੈ ਤੇਵੜ ਹੋਏ, ਨਾਨਕ ਜਾਣੈ ਸੱਚਾ ਸੋਏ, ਜੇ ਕੋ ਆਖੈ ਬੋਲ ਵਿਗਾੜ, ਤਾਂ ਲਿਖੀਆ ਸਿਰ ਗਾ ਵਾਰਾਂ ਗਾ ਵਾਰ, ਸੋ ਦਾਰ ਕਿਹਾ ਸੋ ਘਰ ਕਿਹਾ, ਜਿਤ ਬਹਿ ਸਰਬ ਸੰਭਾਲੇ, ਵਾਜੇ ਨਾਦਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਅਸੰਖਾ, ਕੇਤੇ ਵਾਵਣ ਹਾਰੇ, ਕੇਤੇ ਰਾਗ ਪਰੀ ਸਿਉ ਕਈਨ, ਕੇਤੇ ਗਾਵਣ ਹਾਰੇ, ਗਾਵੈ ਤੁਨੋ ਪਾਉਣ ਪਾਣੀ ਬੈ ਸੰਤਰ, ਗਾਵੈ ਰਾਜਾ ਧਰਮ ਦੁਆਰੇ, ਗਾਵੈ ਚਿੱਤ ਗੁਪਤ ਲਿਖ ਜਾਣਾ, ਲਿਖ ਲਿਖ ਧਰਮ ਵਿਚਾਰੇ, ਗਾਵੈ ਈਸ਼ਰ ਬਰਮਾ ਦੇਵੀ, ਸੋਨ ਸਦਾ ਸਵਾਰੇ, ਗਾਵੈ ਇੰਦੇ ਦਾਸਨ ਬੈਠੇ, ਦੇਵਤਿਆਂ ਦਰ ਨਾਲੇ, ਗਾਵੈ ਸਿੱਧ ਸਮਾਧੀ ਅੰਦਰ, ਗਾਵਨ ਸਾਧ ਵਿਚਾਰੇ, ਗਾਵਨ ਜਤੀ ਸਤੀ ਸੰਤੋਖੀ, ਗਾਵੈ ਵੀਰ ਕਰਾਰੇ, ਗਾਵਨ ਪੰਡਿਤ ਪੜ੍ਹਨ ਰਖੀਸਰ, ਜੁਗ ਜੁਗ ਵੇਦਾਂ ਨਾਲੇ, ਗਾਵੈ ਮੋਹਣੀਆਂ ਮਨ ਮੋਹਨੇ, ਸੁਰਗਾ ਮਛ ਪਜਾਲੇ, ਗਾਵਨ ਰਤਨੋ ਪਾਏ ਤੇਰੇ, ਅੜਸੜ ਤੀਰਥ ਨਾਲੇ, ਗਾਵੈ ਜੋਧ ਮਹਾਂ ਬਲਸੂਰਾ, ਗਾਵੈ ਖਾਣੀ ਚਾਰੇ, ਗਾਵੈ ਖੰਡ ਮੰਡਲ ਵਰ ਭੰਡਾ, ਕਰ ਕਰ ਰੱਖੇ ਤਾਰੇ, ਸੇਹੀ ਤੁਧਨੋਂ ਗਾਵੈ ਜੋਤ ਪਾਵਨ, ਰਤੇ ਤੇਰੇ ਭਗਤ ਰਸਾਲੇ, ਹੋਰ ਕੇਤੇ ਗਾਵਨ ਸੇ ਮੈਂ ਚਿਤ ਨਾ ਆਵਨ, ਨਾਨਕ ਕਿਆ ਵਿਚਾਰੇ, ਸੋਈ ਸੋਈ ਸਦਾ ਸਚ ਸਾਹਿਬ, ਸਾਚਾ ਸਾਚੀ ਨਾਈ ਹੈ, ਪੀ ਹੋਸੀ ਜਾਏ ਨਾ ਜਾਸੀ, ਰਚਨਾ ਜਿਨ ਰਚਾਈ, ਰੰਗੀ ਰੰਗੀ ਭਾਤੀ ਕਰ ਕਰ ਜਿਨਸੀ, ਮਾਇਆ ਜਿਨੋ ਪਾਈ, ਕਰ ਕਰ ਵੇਖਾ ਕੀਤਾ ਆਪਣਾ, ਜਿਵ ਤਿਸ ਦੀ ਵਡਿਆਈ, ਜੋ ਤਿਸ ਪਾਵੈ ਸੋਈ ਕਰਸੀ, ਹੁਕਮ ਨਾ ਕਰਨਾ ਜਾਈ, ਸੋ ਪਾਤਸ਼ਾਹੋ ਸਾਹਾਂ ਪਾਤ ਸਾਹਿਬ, ਨਾਨਕ ਰਹਿਣ ਰੁਜਾਈ, ਮੁੰਦਾ ਸੰਤੋਖ ਸਰਮ ਪਤ ਝੋਲੀ, ਧਿਆਨ ਕੀ ਕਰੈ ਵਿਭੂਤ, ਚਿੰਤਾ ਕਾਲ ਕੁਆਰੀ ਕਾਇਆ, ਜੁਗਤ ਡੰਡਾ ਪ੍ਰਤੀਤ, ਆਈ ਪੰਥੀ ਸਗਲ ਜਮਾਤੀ, ਮਨ ਜੀਤੈ ਜਗ ਜੀਤ, ਆਦੇਸ਼ ਤਿਸੈ ਆਦੇਸ਼, ਆਦ ਅਨੀਲ ਅਨਾਦ ਅਨਾਹਤ, ਜੁਗ ਜੁਗ ਏਕੋ ਵੇਸ਼, ਭੁਗਤ ਗਿਆਨ ਦਇਆ ਭੰਡਾਰਨ, ਘਟ ਘਟ ਵਾਜੈ ਨਾਦ, ਆਪ ਨਾਥ ਨਾਥੀ ਸਭ ਜਾਕੀ, ਨਿਧ ਸਿਧ ਅਵਰਾ ਸਾਧ, ਸੰਜੋਗ ਵਿਯੋਗ ਦੋਇ ਕਾਰ ਚਲਾਵ ਹੈ, ਲੇਖੇ ਆਵੈ ਭਾਗ, ਆਦੇਸ਼ ਤਿਸੈ ਆਦੇਸ਼, ਆਦ ਅਨੀਲ ਅਨਾਦ ਅਨਾਹਤ, ਜੁਗ ਜੁਗ ਏਕੋ ਵੇਸ਼, ਏਕਾ ਮਾਈ ਜੁਗਤ ਵਿਆਈ, ਤਿੰਨ ਚੇਲੇ ਪ੍ਰਵਾਣ, ਇੱਕ ਸੰਸਾਰੀ ਇੱਕ ਭੰਡਾਰੀ ਇੱਕ ਲਾਏ ਦੀ ਬਾਣ, ਜਿਵ ਤਿਸ ਭਾਵੈ ਤਿਵੈ ਚਲਾਵੈ, ਜਿਵ ਹੋਵੈ ਫੁਰਮਾਣ, ਉਹ ਵੇਖੈ ਉਹਨਾਂ ਨਦਰ ਨਾ ਆਵੈ, ਬਹੁਤਾ ਇਹੋ ਵਿਡਾਣ, ਆਦੇਸ਼ ਤਿਸੈ ਆਦੇਸ਼, ਆਦ ਅਨੀਲ ਅਨਾਦ ਅਨਾਹਤ, ਜੁਗ ਜੁਗ ਏਕੋ ਵੇਸ਼, ਆਸਣ ਲੋਏ ਲੋਏ ਭੰਡਾਰ, ਜੋ ਕਿਛ ਪਾਇਆ ਸੋ ਏਕਾ ਵਾਰ, ਕਰ ਕਰ ਵੇਖੈ ਸਿਰਜਣਹਾਰ, ਨਾਨਕ ਸੱਚੇ ਕੀ ਸਾਚੀ ਕਾਰ, ਆਦੇਸ਼ ਤਿਸੈ ਆਦੇਸ਼, ਆਦ ਅਨੀਲ ਅਨਾਦ ਅਨਾਹਤ, ਜੁਗ ਜੁਗ ਏਕੋ ਵੇਸ਼,
एक दूजी भाव लख हो लख हो है लख वीस लख लख गेड़ा आखिया है एक नाम जगदीश ए तुराहे पत पवड़िया चढ़िया होए कीस सुन गल्ला आकाश की कीटा आई रीस नानक नदी पाई है कूड़ी कूड़ा ठीस आखण जोर चुपै नह जोर जोर न मंगण देण न जोर जोर न जीवन मरण नह जोर जोर न राजमाल मन सोर जोर न सुरती ज्ञान विचार जोर न जुक्ति छुटै संसार जिस हथ जोर कर वेखै सोए नानक उत्तम नीच न कोए राती रुती थिती वार पवन पानी अग्नि पाताल तिस विच धरती ताप रखी धर्मसाल तिस विच जीए जुगत के रंग तिनके नाम अनेक अनंत करमी करमी होए विचार सचा आप सचा दरबार तितै सोहन पंच परवान नदरी करम पवै नीसान कच पकाई उथै पाए नानक गया जा पै जाए धर्म खंड का यो धर्म ज्ञान खंड का अख हो कर्म केते पवन पाणी वै संतर केते कान महेश केते बरमे काड़त कड़िया है रूप रंग के वेस केतिया कर्म भूमि मेर केते केते तूप देस केते इंद चंद सूर केते केते मंडल देस केते सिद्ध बुद्ध नाथ केते केते देवी वेस केते देव दानव मोन केते केते रतन समुंद केतिया खाणी केतिया बाणी केते पात नरिंद केतिया सुरती सेवक केते नानक अंत ना अंत ज्ञान खंड मह ज्ञान प्रचंड तिथै नाद विनोद कोट आनंद सरम खंड की बाणी रूप तिथै घट घड़िया बहुत अनूप ताकिया गल्ला कथिया न जाहे जे को कहे पिछै पछताए तिथै घड़िया सुरत मत मन बुद्ध तिथै घड़िया सुरा सदा की सुध कर्म खंड की बाणी जोर तिथै होर ना कोई होर तिथै जोध महाबल सूर तिन मैं राम रहया भरपूर तिथै सीतो सीता मैं ममा है ताके रूप न कथने जाहे ना ओहे मरह न ठागे जाहे जिनका राम वसै मन माहे तिथै भक्त वसै के लो अकर आनंदो सच्चा मन सोए सच खंड वसै निरंकार कर कर वेखै नदर निहाल तिथै खंड मंडल वर भंड जे को कथै ता अंत ना अंत तिथै लो अलो आकार जिव जिव हुक्म तिवै तिवकार वेखा विकसै कर विचार नानक कथना करड़ा सार जात पहारा धीर सुनियार अहरण मत वेद हथियार पाओ खला अग्नि तपताओ भांडा पाओ अमृतो तिताल घड़िया शब्द सची टकसाल जिनको नदर कर्म तिनकार नानक नदरी नदर निहाल सलोक पवन गुरु पाणी पिता माता तरत महत दिवस रात दोए दाई दाया खेलै सकल जगत चंगे आइया बुरे आइया वाचै धर्म दूर करमी आपो अपनी के नेड़ै के दूर जिनी नाम ते आया गए मसक्कत काल नानक ते मुख उजले केती छुट्टी नाल जिनी नाम ते आया गए मसक्कत काल नानक ते मुख उजले केती छुट्टी नाल वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह। एकोंकार सतनाम करता पुरख निर्भव निर्वैर अकाल मूरत अजूनी सैभम गुर प्रसाद जप आद सच जुगाद सच है भी सच नानक हो से भी सच सोचे सोच न हो वही जे सोची लखवार चुपै चुप न हो वही जे लाए रहा लवतार भुखिया भुख न उतरी जे बन्ना पुरिया पार सह स्याण पालक हो ता इक न चले नाल किव सचियारा होइए किव कूड़े तुटे पाल हुक्म रजाई चलना नानक लिखिया गुरपुरे मेरी राख नहीं गुरपुरे मेरी राख नहीं गुरपुरे मेरी राख नहीं गुरपुरे मेरी राख नहीं अमृत नाम हृदय में दीनो अमृत नाम जन्म जन्म की मैल गई गुरपुर मेरी राख नहीं गुरपुर मेरी राख नहीं गुरपुर मेरी राख नहीं
राख नए अमृत नाम हृदय में दीनो अमृत नाम हृदय में दीनो जन्म जन्म की मैल गई गुरपुर मेरी राख नए गुरपुर मेरी राख नए गुरपुर मेरी राख अमृत नाम हृदय में दीनो अमृत नाम हृदय में दीनो जन्म जन्म की मैल गई गुरपुर मेरी राख लई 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 गुरपुरा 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 मेरी राख गुरपुर मेरी राख लई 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 Thank you.
मोको तो भरोस गुरु ग्रंथ महाराज पे, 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 गुरु ग्रंथ महाराज, गुरु ग्रंथ महाराज पे, महाराज गुरु ग्रंथ महाराज पे, मोको तो भरोसो गुरु ग्रंथ महाराज पे, मोको तो भरोसो गुरु ग्रंथ महाराज, वाणी गुरु गुरु है वाणी, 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 विच वाणी अमृत सारे, विच वाणी अमृत सारे, गुरबाणी कर सेवक जन माने, पर तक गुरु निस्तारे, गुरबाणी कर सेवक जन माने, पर तक गुरु निस्तारे, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। सबसे बड़ी कमी गुरु नानक पाशा ने गिनाई कि ज्ञान बिना नाम के ज्ञान ही नहीं है। जो ज्ञानी उपदेश दे ऐसा करो ऐसा करो ऐसा करो, पर नाम शामिल नहीं है, आज भरे पड़े हैं टीवी में, ये तकलीफ है, यहां पर जाके ये करके आओ, वहां पर जाकर वो करके आओ, नाम की बात ही नहीं है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। भटके हुए खुद हैं, दुनिया को भी भटका रहे हैं, किसी तरह से नाम से जोड़ दिया अगर वो नाम से। अब देखिए दास ने पहले भी ये बात शायद कही है, आज के जमाने में अब हॉस्पिटल में चल जाओ, कोविड में देखा ये 90%, मैं सबकी बात नहीं कर रहा, सारे डॉक्टर बुरे नहीं होते, पर 90% डॉक्टर क्या कर रहे हैं, लूटने के लिए बैठे हैं, कोई आ जाए बस, क्यों? नॉलेज तो हासिल कर ली जिसने, पढ़ाई कराई, नाम से नहीं जोड़ा माता पिता ने, ना माता पिता ने जोड़ा नाम से, ना टीचर्स ने जोड़ा नाम से। हर से बोलिए धन गुरु नानक, बड़े बड़े डॉक्टर बन गए पर लालच खत्म नहीं हो रही, कोई आ जाए बस। और जिन्हें ज्ञान है, अब देख लो अगर कोई डॉक्टर बैठकर फ्री कैंप लगा रहे मेडिकल का, उसको पूछो तो किसी न किसी संत महापुरुष की संगत होगी पीछे। हर से बोलिए धन गुरु नानक, उसके बिना हो ही नहीं सकता कि लालच खत्म हो जाए। महापुरुषों की संगत के बिना, नाम के बिना, नाम के ना जपता हो वो मेडिकल कैंप लगा ही नहीं सकता। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, नाम के बिना नॉलेज। दास ने शायद एक साल पहले एक चिट्ठी पढ़ के सुनाई थी यहां पर, जो हिटलर के कैंप से निकली थी, जहां पर लोगों को मारा जाता था, जलाया जाता था, यहूदियों को। उस चिट्ठी में क्या था, किसी ने लिखा था कि मैंने डॉक्टर्स को लोगों को तसीहे देते हुए देखा है, इंजीनियर्स को ऐसे कमरे बनाते हुए देखा है जहां पर लोगों की हत्या की जाए, मैंने इतने पढ़े पढ़े लिखे लोगों को बम बनाते हुए देखा है, और आखिर में वो लिखता है कि मत पढ़ाओ ऐसी पढ़ाई कि ऐसे इंजीनियर, ऐसे डॉक्टर, ऐसे बड़े बड़े लोग बने पढ़े लिखे साइंटिस्ट को जो दुनिया को लोगों को तसीहे दे, क्या फायदा ऐसी पढ़ाई का, कहीं तो कुछ गलत हो रहा है, ये पढ़ाई बंद करो। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, सोचने वाली बात है ना, कहीं तो कुछ गलत हो रहा है ना। और गुरु नानक पाशा वो गलती बता रहे हैं कि बिना नाम के हासिल की हुई नॉलेज नुकसानदायक है, कोई फायदा नहीं, उसका उल्टा नुकसान जरूर है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। गुरु नानक पाशा ने पांडे से यही कहा था, क्या ये जो पढ़ाई तू मुझे पढ़ा रहे, ये पढ़ने के बाद जमदूत मुझे हाथ नहीं लगाएंगे, ये मुझे गारंटी दे, गारंटी दे कि धर्मराज मुझसे लेखा नहीं पूछेगा। पांडा हैरान हो गया, ऐसी बातें उसने सुनी नहीं थी, इतना छोटा बालक गुरु नानक पाशा की आयु इतनी छोटी, और बात क्या कह रहे हैं कि ये पढ़ाई क्या मेरा अहंकार खत्म कर देगी। पांडा कैसे कहने लगा, मुझे नहीं पता। गुरु नानक पाशा कहने लगे, फिर मुझे वो पढ़ाई पढ़ा जिससे मेरा अहंकार खत्म हो जाए।
क्योंकि वाणी कहती है पढ़िया मूर्ख आखिए इस लब लोभ अंकारा। जिस पढ़ाई को पढ़ के आदमी अहंकारी हो जाए, लोभी हो जाए, ऐसी पढ़ाई, ऐसे पढ़े लिखे आदमी को मूर्ख कहते हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। सबसे बड़ी कमी नाम नहीं होना। इसलिए अपने अपने बच्चों को जब हम नाम पढ़ाई के लिए जबरदस्ती करते हो, क्लासेस लगाते हो, इतना कुछ करते हो, बच्चों को थोड़ी मेहनत नाम जपाने में भी किया करो। बच्चों को जोड़ो श्री जपजी साहब जी की वाणी से, नाम से, ताकि बड़े होकर आपका भी सत्कार करें, ताकि बड़े होकर वो नेक कमाई करें, कलंक ना लगा दे पढ़ाई को। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। गुरु गोविंद गुरु मेरा पार ब्रह्म गुरु भगवन। गुरु अर्जन देव जी महाराज वाणी में कह रहे हैं, यहां पर वो दूसरी गलती बता रहे हैं जो गुरु नानक पातशाह भी आगे वाणी में बता रहे हैं। पहली गलती क्या बताई कि नॉलेज दी जा रही है पर बिना नाम के। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। दूसरी गलती, सबसे बड़ी गलती, ये हम जैसे लोगों पर इशारा किया है गुरु नानक पातशाह ने। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। क्या कहते हैं सर्वन की जी, कड़चियां फिरन सुआओ ना जाने सुनिया, कड़चियां फिरन सुआओ ना जाने सुनिया, से मुख दिसन नानक रते प्रेम रस। हर से बोलिए धन गुरु नानक। ध्यान से सर्वन कीजिए का क्या कह रहे हैं। पांचवें गुरु नानक, कड़छियां फिरन सुआओ ना जाने सुनिया। कड़छी पतीले में रहती है, सब्जी पतीले में पड़ी है, दाल पड़ी है पतीले में, कड़छी भी उसमें डूबी हुई है पर वो स्वाद नहीं ले रही। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। कड़छी दाल को खा नहीं सकती, कड़छी सब्जी को खा नहीं सकती, चाहे सब्जी में डूबी हुई है। गुरु अर्जन देव जी महाराज कहते हैं ऐसी हालत है आज के ज्ञानियों की। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। दुनिया को ज्ञान का पाठ पढ़ा रहे हैं, ऐसे करना चाहिए, ऐसे करना चाहिए, पर खुद उस पर एक तिल मात्र भी नहीं चलते। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। एक महापुरुषों के पास कोई आया था ना, ये घटना सबने सुन रखी होगी। एक माता आ गई बालक को लेके, मेरा बेटा मीठा बहुत खाता है, इसे रोको, मना करो। महापुरुष चुप करके कहने लगे कुछ दिनों बाद लेकर आना। काफी दिनों बाद जब दोबारा लेके आई तो उसने वही बेनती की, तो महापुरुष कहने लगे बालक से कि बेटा मीठा मत खाया कर, नुकसान करता है, थोड़ा खाया कर, ज्यादा मत खाया कर। तो वो माता कहने लगी ये बात आप उस दिन भी तो कह सकते थे। महापुरुष कहने लगे मैं उस दिन नहीं कह सकता था क्योंकि मैं खुद बड़ा मीठा खाता था। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। उस वक्त मैं कहता इस पर कोई असर नहीं होना था, अब मैंने अपने मन पे कंट्रोल करके पहले खुद मीठा बंद किया है, अब मैं इस बालक को कह रहा हूं कि मीठा कम खाकर इस पर असर होगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। यही बात गुरु अर्जन देव जी महाराज वाणी में समझा रहे हैं कि कड़छियां सब्जी में डूबी हुई हैं। हमारे जैसे जिन्हें लोग ज्ञानी समझते हैं, ज्ञान से भरे होते हैं, पर गुरु अर्जन देव जी महाराज कहते हैं लानत है ऐसे ज्ञान पर कि ज्ञान के भीतर रहकर उस पर एक तिल मात्र भी नहीं तू चलता, तेरे बला हुआ क्या असर करेगा दूसरे पे। अब यहां पर बैठकर स्टेज पर मैं लोगों को कहता रहूं अमृत वेले उठो, अमृत वेले उठो, और खुद जाके सो जाऊं, क्या असर करेगा लोगों पर। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। कोई नहीं उठेगा। अगर मुझे दूसरों को कहना है उठो, खुद पहले उठना पड़ेगा।
तो मेरी बात का असर होगा। यहां से बोलिए धन गुरु नानक। अगर मैं किसी से कहूं इतनी माला का नेम करो मेरा खुद का ना हो, क्या असर करेगा? यहां से बोलिए धन गुरु नानक। यही कमी है, संसार भरा पड़ा है ज्ञानियों से, ज्ञान दिया जा रहा है पर चलने वाले कोई विरले। यहां से बोलिए धन गुरु नानक। ईमानदारी की बातें कही जा रही है, ईमानदारी पर चलता कौन है? यहां से बोलिए धन गुरु नानक। आगे पंक्तियां सुनिए ना, से मुख दिसन्न नानक रत्ते प्रेम रस। गुरु अर्जुन देव जी महाराज कहते हैं वही मुख दर्शन करने लायक है, उस ज्ञानी के मुख दर्शन करने लायक है जिस जो ज्ञान दे रहा है स्टेज पर और उसे प्रेम का रंग चढ़ा हुआ है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। लोगों को उपदेश दे रहा है पर खुद उस पर चल रहा है, चल रहा है तो उसमें प्रेम पैदा हो जाएगा और जिसके भीतर प्रेम का किनका पैदा हो गया उसका दिया हुआ ज्ञान सार्थक है, उसके दर्शन सार्थक है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। अब ये ज्ञान हमें कौन दे रहा है? धन धन श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी, वाणी गुरु, गुरु है वाणी, वाणी हमें ज्ञान दे रही है, हमें रास्ता दिखा रही है। सतगुरु जागता है देव, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी हाजरा हजूर गुरु नानक पातशाह है। दसा अरदास में क्या कहते हैं, दसा पाया दसा पातशाह दी जोत। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। धन है, धन कहने से अपने भाग को हमें श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी जैसे गुरु मिले। गुरु गोविंद सिंह जी महाराज ने वचन किए थे ऐसा गुरु देकर जा रहा हूं, जन्मदिन मनाओगे मरण दिन कभी नहीं मनाओगे। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। गुरु मेरी पूजा गुरु गोविंद, गुरु मेरा पार ब्रह्म गुरु भगवंत। तेरी पूजा गुरु गोविंद, गुरु मेरा पार ब्रह्म गुरु भगवंत। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। अब गुरु नानक पाशा और भी गहरी विचार बता रहे हैं कि दुनिया की ऐसी हालत क्यों है। कहते हैं पंडित वाचे पोथियां ना बूझे विचार। पंडित कहा है ज्ञानियों को, दास ने पहले भी कहा ये हमारे जैसे लोगों की तरफ गुरु नानक पाशा की तनखीद है जो दुनिया को ज्ञान झाड़ते हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। किताबें पढ़ते रहना, किताबें पढ़ते रहना और लोगों को सुनाते रहना और उस पर खुद नहीं चलना। गुरु नानक पाशा कहते हैं इस दुनिया के बुरे होने में सबसे बड़ी बात ये है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, असर नहीं करती बात, इंसान को चलने पर मजबूर नहीं करती, वो ज्ञान नहीं दे पाता जो खुद उस पर ना चलता। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। पंडित वाचे पोथियां ना बूझे विचार, पोथियां तो वास्ता है पर उस पर विचार नहीं करता, अन्न को मती दे चले माया का व्यापार। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। दुनिया को उपदेश दे देकर मर गया, सारा जीवन केवल बिजनेस करता रह गया ज्ञानी, उस ज्ञान को हासिल नहीं कर पाया। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। गुरु अर्जुन देव जी महाराज आगे की बात कहते हैं। मुखते पढ़ता टीका सहत आ, मुखते पढ़ता टीका सहत हृदय राम नहीं पूरन रहत। टीका कहते हैं अर्थों के साथ, गुरबाणी सर सॉफ्टवेयर है ना उसमें टीका है साथ में, ये पंक्तियां हैं ये उसके अर्थ हैं कि ज्ञानी अर्थ पढ़ पढ़ के लोगों को सुनाता है।
पर ना उसके हृदय में राम है, ना पूरन रहत, ना उसका वैसा जीवन जो लोगों को सुना रहा है। हर से बोलिए धन गुरु नानक। केवल किताबों को पढ़ के अर्थ करके लोगों को सुना रहा है, पर उसका जीवन वैसा नहीं, उस पर चलने की उसकी कोशिश नहीं, तो लोगों पर क्या असर होगा। हर से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। उपदेश करे कर लोग दृढ़ावे, अपना कहया आप ना कमावे। हर से बोलिए धन गुरु नानक। उपदेश करें कर लोग दृढ़ावे, लोगों को दृढ़ कराता है ऐसा करो ऐसा करो ऐसा करो, पर अपना कहा हुआ खुद कमा नहीं रहा। हर से बोलिए धन गुरु नानक। उपदेश करे कर लोक दृढ़ावे, अपना कहया आप ना कमावे। अगर ऐसा जीवन है किसी का, तो उसका कहा हुआ, अगर ऐसा जीवन है हमारा, तो हमारा कहा हुआ असर क्या करेगा किसी पर। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। तो इसका कारण तो ये हुआ ना कि खोट भरी पड़ी है, जितने भी बोलने वाले हैं उस पर चल नहीं रहे। मैं हर से बोलिए धन गुरु नानक। ये ज्ञान एक एक पंक्ति सच मंत्र तुम्हारा अमृत बाणी शीतल पुरख दृष्टि से जानी। मैं हर से बोलिए धन गुरु नानक। अगर आदमी आज सही भी है कल गलत हो सकता है। बाणी तीन काल सत है आद सच जुगाद सच है भी सच नानक होसी भी सच। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। एक बड़ी प्यारी घटना आती है ऐतिहासिक, आई दो पंक्तियां पढ़ ली फिर विचार आ गया। गुरु की महिमा क्या कहा सर विवेक सत सर ओ जुगादी जुग है जुग ओ जुगादी जुग है जुग। पूरा परमेश्वर पूरा परमेश्वर गुरु की महिमा क्या कहा क्या कहा। गुरु की महिमा क्या कहा क्या कहा। हर से बोलिए धन गुरु नानक। जब गुरु अर्जुन देव जी महाराज धन धन श्री गुरु अर्जुन देव जी महाराज वाणी की संपादना कर रहे थे, श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी की रचना कर रहे थे, वाणी को संग्रह कर रहे थे, तब बहुत सारे भगत बहुत सारे बड़े बड़े ज्ञानी अपनी रचनाएं लेकर पहुंचे थे वहां पर कि हमारी बनाई हुई रचना को भी श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी में स्थान दे दो। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी की वाणी में गुरु अर्जुन देव जी महाराज ने केवल उन भक्तों की वाणी को स्थान दिया है जिस वाणी में विनम्रता है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। वहां के सबसे मशहूर इतिहास में लिखा है जिनका नाम आया भाई कान्हा जी, बहुत मशहूर हस्ती उस समय की, ज्ञानियों में ज्ञानी गिने जाने वाली कि जब वो बोलते थे ज्ञानी भी बैठकर सुनते थे। वो अपनी रचना लेकर पहुंचे गुरु अर्जुन देव जी महाराज के पास, दीवान सजा हुआ है, सैकड़ों लोग बैठे हैं, बड़े बड़े लोग लाइन में खड़े हैं अपनी रचना लेकर। तो भाई कान्हा जी वहां पर आए, बहुत सारे लोग उठ के खड़े हो गए उन्हें देख करके, इतने बड़े ज्ञानी महाज्ञानी आए, और उन्होंने गुरु अर्जुन देव जी महाराज से विनती की कि हमारी रचनाओं को श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी में स्थान दिया जाए।
तो गुरु अर्जन देव जी महाराज कहने के, सुनाओ क्या लिखा है आपने। तो उन्होंने ये पंक्तियां उच्चारण की, श्रवण कीजिए। मैं ओ ही रे, मैं ओ ही, जा को वेद पुराण जस गावे, खोज देखो मत ओ ही। मैं ओ ही रे, मैं ओ ही, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। पंक्तियां सुने क्या कहा है, मैं ओ ही रे, मैं ओ ही, जाको वेद पुराण जस गावे, खोज देखो मत ओहि। मैं ओहि रे, मैं ओहि, कि मैं वो खुदा का रूप हो चुका हूं। प्यार से बोलिए, धन गुरु नानक। जिसके बारे में वेद कह रहे हैं, जिसके बारे में शास्त्र कह रहे हैं, मैंने उसे अपने भीतर पा लिया है। खोज देखो मत ओहि, मैं ओहि रे, मैं ओहि। प्यार से बोलिए, धन गुरु नानक। गुरु अर्जन देव जी महाराज मुस्कुरा के कहने लगे, भाई कान्हा जी, आपकी रचना को श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी में स्थान नहीं दिया जा सकता। प्यार से बोलिए, धन गुरु नानक। ये बात सुनकर चोट लगी मन को, अहंकार को ठेस पहुंची, क्योंकि ज्ञानियों में ज्ञानी, ज्ञानी भी जिसे बैठकर सुनते, भाई कान्हा जी, गुरु अर्जन देव जी महाराज ने मना कर दिया कि आपकी रचना को श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी की वाणी में स्थान नहीं दिया जा सकता, क्योंकि इसमें अहंकार है। प्यार से बोलिए, धन गुरु नानक। भाई कान्हा जी जोर से चिल्ला उठे, कहने कि मेरी रचना को स्थान नहीं मिलेगा, मैं ज्ञानियों में ज्ञानी, ध्यानियों में ध्यानी, मैं जब बोलता हूं तो ज्ञानी भी बैठकर सुनते हैं, मैं जहां से गुजरता हूं लोग सर झुका देते हैं, मेरी रचना को कैसे स्थान नहीं मिलेगा। तो गुरु अर्जन देव जी महाराज ने बड़े ही निराले ढंग से बात समझाई उन्हें, कहने के, कान्हा जी, घी क्या काम करता है, जब सब्जी में घी डालते हैं, दाल में घी डालते हैं, तो वो क्या काम करता है। कहने के, घी शरीर को ताकत देता है। प्यार से बोलिए, धन गुरु नानक। सब्जी का स्वाद भी बढ़ा देता है और ताकत भी देता है। बड़े ध्यान से समझना इस बात को। गुरु अर्जन देव जी महाराज ने सवाल पूछा, घी क्या काम करता है। कहने लगे, सब्जी का स्वाद भी बढ़ाता है और शरीर को ताकत भी देता है। गुरु अर्जन देव जी महाराज कहने लगे, अगर कोई खाली घी पीता रहे क्या होगा। कान्हा जी चुप कर गए। गुरु अर्जन देव जी महाराज ने खुद समझाया, जो घी शरीर को ताकत देता है, अगर कोई खाली घी ही खाता रहे तो वो शरीर को रोगी कर देगा, शरीर को खत्म कर देगा। प्यार से बोलिए, धन गुरु नानक। भाई कान्हा जी कहने लगे, मैं समझा नहीं। गुरु अर्जन देव जी महाराज कहने लगे, आपकी रचना खाली घी है, खाली घी नुकसान कर जाएगा, अहंकार से भरा हुआ है आपका जीवन। आपका जीवन कैसा है, आपकी रचना कैसी है, कि आप दूसरों को तो उपदेश देते हो ज्ञान का, उस पर चलते रत्ती मात्र भी नहीं, ना आपकी सेवा जीवन में, ना आपके जीवन में सिमरन। प्यार से बोलिए, धन गुरु नानक। केवल किताबी ज्ञान, किताबी ज्ञान केवल वो घी है जिसे कोई केवल घी खा रहा हो, आपका ज्ञान ही आपको खत्म कर देगा। प्यार से बोलिए, धन गुरु नानक। आपका ये बोझ किताबों का इतना आपने पढ़ी है, जो आप लोगों को उपदेश देते हो, ये उपदेश ही आपको खत्म कर देगा, क्योंकि आप केवल घी खा रहे हैं। गुरु अर्जन देव जी महाराज ने कहा, इसी घी में अगर आपके पास किताबी ज्ञान है, ध्यान से समझना, किताबी ज्ञान को बुरा नहीं कहा। गुरु अर्जन देव जी महाराज कह रहे हैं कि आपके पास किताबी ज्ञान है, अब अगर घी के अंदर शक्कर डाल दी जाए और उसके अंदर काली मिर्ची डाल दी जाए तो एक दवाई बन जाती है। प्यार से बोलिए, धन गुरु नानक। गुरु अर्जन देव जी महाराज कहने लगे, अपने किताबी ज्ञान में सेवा रूपी शक्कर डालो, सिमरन रूपी काली मिर्च डालो, ये ऐसी दवाई बन जाएगा कि आपको निरोगी तो करेगा ही, आपको भवसागर से भी पार लगा देगा, आपकी नॉलेज ज्ञान में बदल जाएगी। प्यार से बोलिए, धन गुरु नानक। कहने का भाव, किताबी ज्ञान बिना सेवा सिमरन के सिर्फ नुकसान करेगा, लाभ नहीं दे सकता, किसी भी प्रकार से नहीं दे सकता। जो डॉक्टर लोगों का खून चूस कर पैसा इकट्ठा कर रहे हैं, उन्होंने पास ना सेवा है ना सिमरन है, आप बताओ वो जहर खा रहे हैं कि वो कमाई कर रहे हैं, उन्हें पता ही नहीं चल रहा वो क्या कर रहे हैं। प्यार से बोलिए, धन गुरु नानक। इतने लोगों की बद दुआएं लेते हैं,
चाहे डॉक्टर हो चाहे इंजीनियर हो, कोई भी हो आज के जमाने में, ईमानदार नहीं, टेंडर पास कर दिया पैसे खा के, बिल्डिंगें गिर गई, क्या हो रहा है? ये कौन लोग करते हैं? जिन्होंने पढ़ाई तो की है पर नाम नहीं जपा, सेवा नहीं की है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। पढ़ाई का साइड इफेक्ट हो गया, रिश्वतखोरी, बेईमानी, ये सारी पढ़ाई के साइड इफेक्ट है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। पढ़ाई को बुरा नहीं कहा है पर बिना सेवा सिमरन के पढ़ाई को, गुरु अर्जुन देव जी महाराज कह रहे हैं कि यही घी तुम्हारी खात्मे का कारण बन जाएगा, केवल विद्या। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। ये ज्ञान कौन दे रहा है हमें? कौन? गुरु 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 जप प्राण, गुरु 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 जप प्राणी, गुरु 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 जप प्राण, गुरु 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 जप प्राण, गुरु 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 जप प्राण, गुरु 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 जप प्राणियो, गुरु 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 जप प्राण, गुरु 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 जप प्राण, शब्द हर हर जपे नाम नवनित अपे, शब्द हर हर जपे नाम नवनित अपे, रसन एहनिस रसे सत कर जानियो, गुरु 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 जप प्राण, गुरु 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 जप प्राणियो, गुरु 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 जप प्राण, गुरु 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 जप प्राणियो, शब्द हर हर जपे नाम नवनित अपे, शब्द हर हर जपे नाम नवनित अपे, रसन एहनिस रसे सत कर जानियो, गुरु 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 जप प्राण, गुरु गुरु जप प्राणियो, गुरु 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 जप प्राणियो, गुरु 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 जप प्राणियो। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, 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 धन गुरु नानक। गुरु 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 जप प्राणियो, श्वास श्वास उसका सिमरन कर, इस रसना से उसका नाम जप, श्वास श्वास। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, गुरु के इतने उपकार हैं हम पर कि गिनने जाएं तो गिन नहीं सकते। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, इससे बड़ा तरस क्या होगा कि उसने उठाया अमृत वेले और अपने चरणों में बिठाया। दुनिया जल रही है, आग लगी हुई है दुनिया में। दास कई बार विचार करता है, जरा विचार करके देखो, गुरु ने अमृत वेला बख्शा, नाम बख्शा, सिमरन बख्शा, फिर भी मन में आग लगी रहती है। उन लोगों के बारे में विचार करके देखो जिनके पास सिमरन है ही नहीं, क्या हाल है उन लोगों का। जो लोग परेशान कर रहे हैं दूसरों को, वो खुद परेशान है तो परेशान कर रहे हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, कल ताती ठांडा हर नाव, कल युग है गर्म है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, गर्मी भरी पड़ी है, ठंडा केवल उसका नाम है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, गुरु का नाम, केवल गुरु का नाम।
वाहेगुरु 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 धन गुरु नानक धन गुरु नानक हमारे जीवन का मकसद क्या है भाई परापत मानुक देहरिया गोविंद मिलन की बेहतरी बोली गुरु को पाना हमारा मकसद है गुरु को प्रसन्न करना हमारा मकसद है सारे अमृत वेला सारी सेवा सावा सिमरन जो भी इंसान करता है कोई महापुरुष करता है संगत की सेवा महापुरुष क्यों करते हैं इस उम्मीद से कि गुरु नानक खुश हो जाएगा प्यार से बोलिए धन गुरु नानक धन गुरु नानक मकसद एक ही है गुरु को खुश करना और गुरु को खुश करने का तरीका क्या है गुरु को खुश करने का तरीका गुरु के वचन मानना प्यार से बोलिए धन गुरु नानक धन गुरु नानक दास ने कितनी बार ये बात की है हर बार ये बात आई जाती है और गुरु के वचन मानना भी कैसे पूरे भरोसे से जो हमारे अंदर तो है ही नहीं प्यार से बोलिए धन गुरु नानक इतनी सी बात हम नहीं समझ पाते कि हमारा जीवन ब्लाइंड फेथ से ही शुरू होता है ब्लाइंड फेथ चाहे कितना भी कह लो आज हम सवाल उठाते हैं ऐसा क्यों वैसा क्यों आज की यंग जनरेशन बड़े सारे सवाल पूछती है ऐसा क्यों वैसा क्यों क्यों करें किसने देखा है हम नहीं मानते प्यार से बोलिए धन गुरु नानक परमार्थ की तो बात ही छोड़ दो दुनियावी पढ़ाई भी जो अगर है ना ब्लाइंड फेथ पर ही शुरू होती है जब बच्चों को स्कूल भेजा जाता है टीचर कहती है ए फॉर एप्पल पहला अक्षर होता है ए फॉर एप्पल बच्चा नहीं पूछता कि मैं नहीं मानता प्यार से बोलिए धन गुरु नानक मैं नहीं मानता ए फॉर एप्पल प्रोफेसर पढ़ाता है टीचर पढ़ाती है 2+2=4 बच्चा नहीं कहता मैं नहीं मानता मान लेता है प्यार से बोलिए धन गुरु नानक अभी उसे उसका मतलब भी नहीं पता तो भी मान लेता है क्योंकि टीचर कह रही है यहाँ पर गुरु कहता है अमृत वाले उठो हम कहते हैं क्यों प्यार से बोलिए धन गुरु नानक दुनियावी पढ़ाई भी ब्लाइंड फेथ से ही शुरू होती है परमार्थ की पढ़ाई भी ब्लाइंड फेथ से ही शुरू होती है प्यार से बोलिए धन गुरु नानक और जिसका ये फेथ कंटिन्यूज रहता है वो पा लेता है गुरु को एक बड़ी प्यारी ऐतिहासिक घटना है गुरु अमरदास जी तीसरे गुरु नानक 94 साल उनकी आयु 94 ईयर्स की उनकी एज तीसरे गुरु नानक गुरु अमरदास जी हाथ में खुंडे वाली छड़ी है एक ही छड़ी होती है ना आके खुंडा होता है चलकर आए अब फैसला करने का समय आ गया था कि गुरु की गद्दी किसको दिलनी है संगत को दिखा के समझा के दावेदार दो थे जो संगत को लगता था एक भाई रामा जी और एक भाई जेठा जी प्यार से बोलिए धन गुरु नानक भाई जेठा जी कौन जो आगे चल के गुरु रामदास जी बने गुरु अमरदास जी ने इम्तिहान क्या लिया बड़ा निराला बात चल रही है कि गुरु पे भरोसा प्यार से बोलिए धन गुरु नानक गुरु को पाने का तरीका क्या आज गुरु पूर्णिमा मना रहे हैं तो हमारा मकसद तो यह है ना गुरु खुश हो जाए हम पर प्यार से बोलिए धन गुरु नानक
गुरु को खुश करने का तरीका क्या है। गुरु अमरदास जी आके कहने लगे दो थड़े बनाओ, एक भाई रामा जी से कहा कि आप बनाओ, एक गुरु रामदास जी से कहा भाई जेठा जी से कि आप बनाओ। थड़े मीन्स एक दीवार जिस पे लोग बैठते हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। घर के बाहर थड़े होते थे ना, थड़े, और बताया ऐसी ऐसी मेजरमेंट है, इतनी हाइट है, इतनी चौड़ाई है, इस प्रकार से बनाना है। कह लगे शाम तक बना दो। गुरु अमरदास जी चले गए, भाई रामा जी भी लग गए बनाने, भाई जेठा जी भी लग गए बनाने। पूरा दिन मेहनत करके बड़ा प्यारे थड़े बनाए। गुरु अमरदास जी शाम को आए, थड़ों को देखा, देखते कहा ये हमारी सोच के अनुसार नहीं बनाए। जैसा हमें चाहिए वैसा नहीं बनाए, तोड़ दो इसे। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। भाई रामा जी ने भी तोड़ दिया, भाई जेठा जी ने भी तोड़ दिया। कहने के कल सुबह फिर बनाना, शाम को आके देखेंगे। समझाया भाई ऐसे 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 बनाने, समझ में क्यों नहीं आती तुम्हारी बात, ताड़ना करके चले गए। दूसरा दिन हुआ, भाई रामा जी भी थड़ा बना रहे हैं, भाई जेठा जी भी थड़ा बना रहे हैं। जैसे गुरु अमरदास जी ने कहा था वैसा ही बनाया उन्होंने, बड़े प्यार श्रद्धा से। गुरु अमरदास जी आए शाम को, हाथ में छड़ी है, छड़ी मार कर कहते हैं थड़े पे कि तुम दोनों को अक्ल नहीं है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। जैसे हमारी सोच है वैसा नहीं बनाए, हमारे पसंद के हिसाब से नहीं बनाए, तोड़ दो इसे, कल बनाना। तीसरा दिन हुआ, वो थड़े तोड़ दिए गए फिर से। तीसरे दिन भाई रामा जी भी बना रहे हैं, भाई जेठा जी भी बना रहे हैं, सुबह से लेके शाम तक थड़ा बना रहे हैं, बड़े ध्यान से, पता नहीं कहां गलती हो रही है। शाम हुई, गुरु अमरदास जी आ गए, वही कुंडे वाली छड़ी हाथ में लेकर थड़े को मार के कहते हैं कि थोड़ी सी भी अक्कल नहीं है तुम लोगों को, इतना समझा के जाता हूं, मेरे हिसाब से नहीं बना है, जैसा हमें चाहिए वैसा नहीं बना, तोड़ दो इसे। तो भाई जेठा जी ने तो तोड़ दिया, भाई रामा जी खड़े हो गए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। कहने लगे आपके हिसाब से बन भी नहीं सकता। गुरु अमरदास जी मुस्कुरा के पूछने लगे क्यों भाई रामा जी, हमारे हिसाब से क्यों नहीं बन सकता। तो भाई रामा जी कहते हैं आपकी हो गई है उम्र, सुबह बता के जाते हो शाम तक खुद ही भूल जाते हो, तो आपके हिसाब से नहीं बन सकता। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। अब मैं इसे नहीं तोड़ूंगा, आपको तोड़ना तो तोड़ लो, मैं चला। और भाई रामा जी वहां से चले गए, पर भाई जेठा जी थोड़ा तोड़कर वहीं बैठे। गुरु अमरदास जी कहने लगे कल तू वापस बनाना थोड़ा, जैसे हमने समझाया है। भाई जेठा जी ने हाथ जोड़ दिए, भाई रामा जी वापस नहीं आए। अब भाई जेठा जी खुद थोड़ा बना रहे हैं अकेले, थोड़ा तैयार हो गया शाम तक। गुरु अमरदास जी ने आके फिर से गिरा दिया। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। कह लगे गिरा दो इसे, समझ क्यों नहीं रहा है, जैसा मुझे चाहिए वैसा नहीं बन रहा, जैसे मेरी सोच है वैसा नहीं बन रहा। पांच दिन, छह दिन, सात दिन हो गए सात संगत जी। सातवां दिन भाई जेठा जी फिर पूरा दिन सिमरन करते हुए थड़ा बना रहे हैं, माफिया मांगते हो। शाम को गुरु अमरदास जी आके कहने लगे तेरी समझ में बात क्यों नहीं आती, जैसे हमारी सोच है वैसा थोड़ा नहीं बन रहा, गिरा दे इसे। गुरु रामदास जी भी, भाई जेठा जी भी हाथ जोड़कर अब खड़े हो गए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। देखिए खड़े दोनों हुए हैं, भाई रामा जी भी, भाई जेठा जी भी, बात भी दोनों ने एक ही कही। भाई जेठा जी ने भी यही कहा कि आपकी सोच के हिसाब से बन भी नहीं सकता। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। बात भाई रामा जी ने भी यही कही, बात भाई जेठा जी ने भी यही कही। सारी संगत हैरान है कि भाई जेठा जी भी जवाब दे रहे हैं, क्या कह रहे हैं कि हे गुरु अमरदास जी आपकी सोच के हिसाब से अच्छा ये बन भी नहीं सकता। गुरु अमरदास जी मुस्कुरा के कहने लगे क्यों नहीं बन सकता। कहने लगे हे गुरु अमरदास जी, हे सच्चे पातशाह, आपकी सोच के हिसाब से हम कैसे बना सकते हैं, आपकी सोच जितनी ऊंची है हमारी उतनी ऊंची है ही नहीं। मैं अल्प बुद्धि मूर्ख, आप जो सुबह समझा के जाते हो शाम तक मैं भूल जाता हूं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। बात वही है, भाई रामा जी ने कहा कि आप सुबह जो समझा के जाते हो शाम तक आप भूल जाते हो, भाई जेठा जी कहते सुबह जो आप समझा के जाते हो शाम तक मैं भूल जाता हूं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। गुरु अमरदास जी ने गले से लगा लिया। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। पा लिया गुरु को, कैसे
बाबा नंद सिंह जी इस घटना के बारे में बड़ी ध्यान से समझाया करते थे। कहते थे गुरु अमरदास जी ने विनम्रता से नहीं कहा था, बड़ी ध्यान से समझना। एक होता है विनम्रता से कहना कि गुरु को बढ़ाई देनी, अपने पे बुराई ले लेनी। कहने लगे गुरु अमरदास जी ने, गुरु भाई जेठा जी ने, गुरु रामदास जी ने विनम्रता से ये बात नहीं कही थी। कहने लगे वो सच में ऐसा ही सोचते थे, उनकी भावना थी कि गलती मुझ में ही है, मेरा गुरु गलत हो ही नहीं सकता। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। अगर मैं थोड़ा सही नहीं बना पा रहा तो मेरी कमी है, उसने गुरु में कमी हो ही नहीं सकती। गुरु अमरदास जी तो गलत बता ही नहीं सकते, गलत कह ही नहीं सकते, गलत कह ही नहीं सकते। ये गुरु रामदास जी की सोच थी, तब जाके चौथे गुरु नानक बने। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। पर हम अपने बारे में सोचे, हमारी सोच क्या है? प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। गुरु पर तो हमें इतना भरोसा है, कोई भी एक ज्ञानी स्टेज पर बैठ के बोले ना कि नाम जपने की जरूरत नहीं, चार पांच प्रमाण दे दे, हम उस बात को मान के बैठ जाते हैं, गुरु नानक को भूल जाते हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। हमारा खाने का मन करता है नॉन वेज, कोई ज्ञानी स्टेज पे बैठ के बोलते खाने से कुछ नहीं होता, सब्जियों में भी जान होती है, खा लो, एक ही बात है, हम उसकी बात मान लेंगे, खाने का अपना मन है, गुरु को त्याग देंगे। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। गुरु पर भरोसा तो ऐसा, अगर गुरु को पाना है तो भरोसा ऐसा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। कि अगर कोई बात समझ में नहीं आ रही तो मुझ में कमी है, मेरे गुरु में कमी नहीं हो सकती। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। सारा इतिहास देख लो, भाई लैणा जी ने इस तरह से ही पाया गुरु नानक को। झाड़ हिला मिठाइयां गिरेंगी, चल पड़े। लोगों ने कहा कि झाड़ से कभी मिठाई गिरती है पेड़ से? कहने लगे गिरे ना गिरे मुझे नहीं पता, मेरा गुरु नानक कह रहा है कि हिलाओ झाड़, मिठाइयां गिरेंगी, गुरु नानक पाशा कह रहे हैं इसलिए हिलाने जा रहा हूं, गिरेंगी। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। गुरु नानक पाशा आधी रात को कहते हैं बाहर जाके देखो कितनी रात हुई, कितना दिन बाकी है चढ़ने में। तब कहने लगे दो घंटे बाकी, एक घंटा बाकी है। भाई लैणा जी से पूछा कितना बाकी है, कितनी रात हो गई, दिन चढ़ने में कितना समय बाकी है? भाई लैणा जी जो आगे चल के गुरु अंगद देव जी बने, हाथ जोड़ के कहने लगे पाशा जितनी तूने बिताई उतनी रात बीती है, जितना दिन चढ़ने को समय तूने रखा है उतना समय बाकी है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। सब तेरे हाथ में है, मैं क्या बताऊं कि कितना बाकी है? प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। सारे सूरज सारे चांद सारी सृष्टि तेरे हुक्म से चलती है, जैसा तूने हुक्म दिया है वैसा वो चल रही है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। गुरु नानक पाशा को सृष्टि का मालिक माना, गुरु नानक पाशा ने गुरु अंगद देव बना दिया सृष्टि का मालिक। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। गुरु नानक मेहर करे, गुरु नानक मेहर करे। यही तो बात यहां पर आके तो गड़बड़ हो जाती है। अब दास आप लोगों को क्या समझा रहा है, कैसे गुरु पे विश्वास होना चाहिए और मेरा अपना विश्वास? प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। डर लगता है, इसीलिए दास कई बार ये बात स्टेज पे कहता है कि हे संगत मेरी अरदास करना गुरु के चरणों में, कि जो मैं आप लोगों को स्टेज पर बैठ के समझा रहा हूं उस पर चलने की ताकत गुरु नानक मुझे भी दे। कहीं ऐसा ना होवे अवर उपदेश है आप ना करे आवत जावत जन्म मरे, कि आप लोगों को बोलता रहूं खुद कमाऊ ना तो मेरा तो जन्म मरण खत्म ही नहीं होगा, 84 लाख जूनी मेरे लिए पहले खड़ी है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। आप संगत मुझे आशीष देते हो, इतना प्यार करते हो, तो एक अरदास मेरे लिए जरूर कर दिया करो पाचा, ये जो बोलता है स्टेज पर इसका जीवन वैसा बना दे, इतनी अरदास मेरे लिए जरूर कर दिया करो। जरूर दास की हाथ जोड़कर एक एक चरणों में बेनती है, कहीं खाली ना रह जाऊं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। आप सबको गुरु पूर्णिमा की कोट एंड कोट बधाई हो सबको। और हमारा गुरु धन धन श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी, हमारे गुरु गुरु नानक पातशाह, हमारे गुरु गुरु की बाणी, जिसका जो गुरु है उसे मुबारक, जैसी जिसकी अवस्था वैसा गुरु उसको मिलता है। बाबा नंद सिंह जी समझाया करते थे जैसी जिसकी अवस्था होती है ना उसके वैसे गुरु पे उसका मन टिक जाता है। अभी जैसे केजी के बच्चे का मन 10th के टीचर पर नहीं टिकेगा, बड़ी ध्यान से समझना, उसको केजी की टीचर ही अच्छी लगेगी कि वो जो समझा रही उसको समझ में आ रहा है। जैसी हमारी अवस्था होती है वैसा टीचर हमें भा जाता है,
और अगर आपका मन गुरु की वाणी में लग गया है, ज्ञान मिल रहा है, समझ लेना सबसे ऊंची अवस्था गुरु ने आपको बख्श दी है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। क्योंकि शरीर से जुड़ना बड़ा आसान होता है, सबसे आसान है किसी शरीर से जुड़ना। कोई कहे मैं गुरु हूं, उससे जुड़ना सबसे आसान है। सबसे मुश्किल है जो दिखाई नहीं दे रहा, जो ज्ञान मिल रहा है सिर्फ, उससे जुड़ना बहुत ऊंची अवस्था चाहिए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। बहुत बड़ी कृपा चाहिए, वाणी में मन लग रहा है। आप समझ लो सीढ़ी के आखिरी पायदान तक पहुंच गए, अगर अमृत वेला संभाल लिया गुरु की प्राप्ति। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। वाणी के अनुसार जीवन को ढाल लिया। मैं मानता हूं हम 100% नहीं चल सकते, यहाँ पे वाणी पता क्या कहती है, अपनी तरफ से कोशिश करना उस पे चलने की। कोई मानो नहीं उठ पा रहा, पर उठने की रोज कोशिश करता है, एक दिन उठ जाता है, एक दिन सोता है, एक दिन उठ जाता है, कोशिश तो कर रहा है ना, गुरु उसे भी गले से लगा लेगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। गले से कैसे लगा लेगा, पूरा अमृत वेला बख्श देगा उसे। तो कोशिश कर रहा है, कोशिश मत छोड़ना कभी भी। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। गुरु जैसा नाही को दे, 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 जिस मस्तक सोलागर सेव, जिस मस्तक पा सोलागर सेव, जिस मस्तक पा सोलागर सेव, जिस मस्तक जप प्राणियों, गुरु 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 जप प्राणी, गुरु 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 जप प्राणी, शब्द हर हर जपे नाम नवनित अपे, शब्द हर हर जपे नाम नवनित अपे, रसन एहनिस रसे सत कर जानियो, गुरु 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 जप प्राण, गुरु जप प्राणियो, गुरु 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 जप प्राणी, गुरु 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 जप प्राणी, मेरी पूजा गुरु गोविंद, गुरु मेरा पार ब्रह्म, गुरु भगवंत, गुरु मेरी पूजा गुरु गोविंद, गुरु मेरा पार ब्रह्म, गुरु भगवंत, गोविंद गुरु मेरा पार ब्रह्म, गुरु भगवंत, गुरु मेरी पूजा गुरु गोविंद, गुरु मेरा पार ब्रह्म, गुरु भगवंत, गुरु गोविंद,
गुरु मेरा पार अंत गुरु मेरी पूजा गुरु गोविंद गुरु मेरा पार ब्रह्म गुरु भगवंत गुरु मेरा दे अलख अपे ओ गुरु मेरा दे अलख अपे ओ सरब पूजन चरण गुरु से ओ सरब पूज चरण गुर से गुर मेरी पूजा गुर गोविंद गुर मेरा पार ब्रह्म गुर भगवन भगवंत गुर मेरा पार ब्रह्म गुर भगवंत गुर मेरा पार ब्रह्म गुर भगवंत पातशाही दसवीं कवि उवाच बेंती चौपाई अमरी करो हाथ दे रचा पूरन होए चित के इच्छा तब चरणन मन रहे हमारा अपना जान करो व्रत पारा हमरे दुष्ट सब है तुम कावो आप हाथ दे मोए बचावो सुखी बसे मोरो परवारा सेवक सिख सब कर तारा मोर अच्छा निज कर दे करिए सब पैरन को आज संगरिए पूरन होए हमारी आशा और भजन के रहे प्यासा तुम्हें छाड़ कोई और ना क्या जो पर चाहो सो तुम ते पाओ सेवक सिख हमारे तारी है चुन सत्र हमारे मारी है आप हाथ दे मुझे उभरी है अर्ध काल का त्रास नुवरी है पूजो सदा हमारे पछा सरियस तुझ जो करियो रचा राख ले मुझे राखन हारे साहिब संत साहिब प्यारे दीन बंद दुष्टन के हंदा हो पुरी ततर दस कंता काल पाए ब्रह्मा बप तरा काल पाए सब जो अवतरा काल पाए कर विष्ण प्रगासा सकल काल का किया तमासा जवन काल जो की शिव कियो वेद राज ब्रह्मा जो थियो जवन काल सब लोक सवारा नमस्कार है ताए हमारा जवन काल सब जगत बनायो देव दैत जग छन उपजायो आद अंत के अवतारा सोई गुरु समझो हमारा नमस्कार तिस ही को हमारी सकल प्रजा जिन आप सवार सेवकन को शिव गुण सुख दियो सतरन को पल मोहबत कियो कट कट के अंतर की जानत भले बुरे की पीर पछानत चीटी ते कुंजर अस्तोला सब पर कृपा दृष्टि कर भोला संतन दुख पाए ते दुखी सुख पाए साधन के सुखी एक एक की पीर पछान कट कट के पट पट की जान जब उदकर्क करा कर तारा प्रजा तर्क तब दे अपारा जब अकर्क करतो कब मैं मिल तो दे
तर सब जेते बदन श्रेष्ठ सब धार आप आपने बोझ उतार तुम सब ही ते रहत निरालम भेद भेद अरे आलम निरंकार निर्विकार निर्लंब आद अनिल अनाद असंभव तांका मूल उचार तो भेदा को पेव न पाप तो भेदा तांको कृपान अनुमान महामूड कछ भेद न जाने महादेव को कह तु सदा शिव निरंकार का चिन्हत न पेव आप अपनी बुद्ध है जेती तो पिन पिन तो तुमरा लखा न जाए पसारा कुछ सजा प्रथम संसारा एक रूप अनूप स्वरूपा रंग पयोराव कई कोपा अंडज जेरज से तज कीनी कुछ खान बहो रच देने कहूं कुल राजा हव बैठा समट प्यो संक्रिय फैठा सगरी श्रेष्ठ दिखाए अचंभव आद जुगाद स्वरूप से अंभव अब रक्षा मेरी तुम करो दुष्ट जिते उठवते उठ पाता सकल मलेश करो रण काता जे अस तुझ तब सरणी परे के दुष्ट दुख तो हव मरे उर्क जवन पग परे तिहारे इनके तुम संकट सब तारे जो कल को एक बार त्यै है आके काल निकट नहीं है रक्षा होई ताए सब काला दुष्ट अरिष्ट करे तत्काला कृपा दृष्ट संजाय निहारो आके ताप तनक मो हरो और ए तो सिद्ध कर्म सब होई दुष्ट छा छै सके न कोई एक बार जिन तुम्हें संभारा अब पास ते ताए जिन नर नाम ते हारो कहा दुष्ट लोग ते खड़ग केत में शरण तिहारी आप हाथ दे ले ओ उबारी सर्व डोर मो सहाई दुष्ट दुख दे ले ओ बचाई खड़ग केत में शरण तिहारी आप हाथ दे ले ओ उबारी सर्व डोर मो सहाई दुष्ट दुख दे ले ओ राम कली महला तीजा आनंद क्यों कार सतगुर प्रसाद आनंद पिया मेरी माए सतगुरु मैं पाया सतगुर का पाया सहज से की मन वजिया बाधाया राग रतन परवार परिया शब्द गावन सारना अंगीकारो करे तेरा कार्य सब सवारना साचे साहिबा क्या नहीं कर तेरे घर ता तेरे सब कुछ है जिसे सोपारे सच्चे सैल क्या नाई घर तेरे साचा नाम मेरा आधारो साचा नाम मेरा आधार सच नाम आधार मेरा जिन भुखा सब गवाइया कर सान सुख मन आए वस्या जिन इच्छा सब पूजाइया साचा नाम मेरा आधार साचा नाम घर सवागे सबद वाजे कला जी करतारियां पांच दूत वस कीते काल कंटक मारिया मन सुनो बड़बागी हो सगल मनोरथ पूरे पार ब्रह्म प्रपाया उतरे सगल सूरे कह
ते पवि सतगुरु रया प्रभुरे बिनवंत नानक गुर चरण लागे वाजे अनह तुरे सलो पावन गुरु पाणी पिता वाचे धर्म हजूर करमी आपो अपने जिनी नाम ध्याया जिनी नाम ध्याया जिनी नाम ध्याया जिनी नाम ध्याया वाहे गुरु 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 वाहे काल नानक ते मुखे उजले खेती छोटे नाल बोलो वाहे गुरु जी का खालसा वाहे गुरु जी की फतेह फतेह वाहे गुरु जी का खालसा वाहे गुरु जी की फतेह जय गुरु जी की। अब हम मंत्र जाप करेंगे। Oh.
जय गुरु जी की।